स्वागत है मेरे YouTube चैनल भव्य क्लासेस में। अभी रेलवे एनटीपीसी ने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रोसेस को जारी कर दिया है, जो कि सारे प्रोसेस के बारे में बता दिया है कि किस तरह से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, किस तरीके से क्या प्रोसेस होगा और किसी भी बहकावे में ना रहें। जितने भी प्रोसेस हैं वो सारे लेवल्स के बारे में उन्होंने डिस्कस कर दिया है। तो आइए देखते हैं क्या है प्रोसेस। अब देख सकते हैं दोस्तों, अब देख सकते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड CEN 1/19 फॉर रिक्रूटमेंट ऑफ वेरियस एनटीपीसी ग्रेजुएट एंड अंडर ग्रेजुएट पोस्ट नोटिस ऑन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। नोटिस ऑन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है किस तरीके से होगा। तो आगे देख लेते हैं क्या कह रहा है। आगे कह रहा है दोस्तों, पहला पॉइंट में है सेकंड स्टेज कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट वाज कंडक्टेड सेपरेटली फॉर ईच पे लेवल। एज सच द कैंडिडेट हैव टू बी कंसिडर्ड इन मोर देन वन पे लेवल्स पर देयर मेरिट एंड ऑप्शन फॉर द पोस्ट इन दैट रिस्पेक्टिव लेवल। इसमें कहा जा रहा है कि सेकंड स्टेज CVT जो कंडक्ट हुआ हर एक लेवल का अलग अलग, और उसमें सेलेक्टेड जो कैंडिडेट हैं वो उस लेवल के प्रेफरेंस के अनुसार से वो सेलेक्ट हुए हैं। उसे जो पोस्ट दिया गया है उस लेवल के अंदर उसने किस तरीके से प्रेफरेंस को दिया हुआ था उसके अनुसार से उसे दिया गया है। ठीक है, अगले में कहा गया है हाउएवर एज कैंडिडेट कैन ओनली बी इम्पैनल्ड अगेंस्ट any one post, it is essential to publish the shortlisting document verification in various pay levels, one after the other in sequence, starting from highest level 6, so that unique candidate are shortlisted across pay levels। इसमें कहा गया है कि एक कैंडिडेट जो है एक पोस्ट के लिए ही जो है लिस्ट में नाम आएगा। सारे लेवल्स में से किसी एक लेवल में एक पोस्ट के लिए उसका नाम आएगा। ठीक है, उसे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। ठीक है, अपर लेवल से लेवल 6 से वो बुलाया जाएगा। अगर वो लेवल 6 में अगर वो सिलेक्ट हो जाता है तो उसे फिर लेवल 5 के लिए नहीं, 3-2 के लिए नहीं बुलाया जाएगा। अगर उसे 6 में सिलेक्शन नहीं होता है, वो अनफिट हो जाता है, तो फिर अगले लेवल्स में बुलाया जाएगा। यही चीज़ आगे के स्टेप्स में बोला गया है, वो है थर्ड। Accordingly, the shortlisting candidate for document verification for the post in pay level 6 has already been published। जो लेवल 6 के जो कैंडिडेट्स हैं वो ऑलरेडी शॉर्टलिस्ट हो चुके हैं और जिसको पब्लिश कर दिया गया है। नंबर 4, शॉर्टलिस्टिंग अगेंस्ट द पोस्ट पे लेवल 6 वाज बेस्ड ऑन स्कोर CVT 2 एंड एप्टीट्यूड टेस्ट। ठीक है, जो लेवल 6 में जो कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट किया गया है वो CVT 2 के मार्क्स और CBAT के मार्क्स के अनुसार किया गया है। ठीक है, 5वें में कहा गया है इन ऑर्डर टू शॉर्टलिस्ट यूनिक कैंडिडेट्स एज एक्सप्लेन्ड सीरियल नंबर 2 अबव द कैंडिडेट हु आर कॉल्ड फॉर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन फॉर द पोस्ट इन पे लेवल 6 टू गिवन an undertaking that if found medically fit for the post of pay level 6 they will forfeit the right to consider for the any other levels। candidate will thus be impaneled against what level। पॉइंट 5 को समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कि अगर कोई कैंडिडेट जो कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए लेवल 6 में बुलाया गया है और वो मेडिकली फिट है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, तो फिर वो उस लेवल में उसका नाम सूची में लिख दिया जाएगा, वो उसमें सेलेक्टेड हो जाएगा। फिर वो दूसरे लेवल्स 5, 4, 3, 2 में नहीं जाएगा। ठीक है, वो वहाँ पे फिक्स हो जाएगा, उसे लॉक कर दिया जाएगा, अगले लेवल्स में उसका नाम नहीं आएगा। ठीक है, वहीं अगले पॉइंट में बताया गया है कि अगर कोई कैंडिडेट मेडिकली अनफिट होता है तब वो जाकर अगले पोस्ट मतलब अगले लेवल के लिए जो है उसे DV के लिए बुलाया जाएगा, उसे काउंट किया जाएगा, शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, पॉइंट नंबर 7 में
candidates finally impaneled after medical examination for the post in pay level 6 will be excluded in shortlisting process for the other pay levels. Each candidate need to attend document verification and medical examination only once in normal course. अगर कोई स्टूडेंट लेवल 6 में जो है वो सेलेक्टेड हो जाता है तो फिर वो अगले लेवल्स के लिए जो है नहीं जाएगा, निचले लेवल के पोस्ट के लिए जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या मेडिकल के लिए उसे नहीं बुलाया जाएगा, ऐसा कहा गया है। आठवें पॉइंट पे अगर मैं कहूँ, देयर आफ्टर द शॉर्ट लिस्टिंग ऑफ द अदर लोअर पे लेवल्स 5, 4, 3, 2, 1 विल बी पब्लिश्ड इन फेज्ड मैनर। मतलब 6 का कंप्लीट होने के बाद 5 की कंप्लीट होने के बाद लेवल 4 के बाद 3, 2, इस तरीके से 1 बाय 1 सबको कंप्लीट किया जाएगा। ठीक है। 9 नंबर पॉइंट में कहा जा रहा है टू मेंटेन द मेरिट ऑर्डर ऑफ कैंडिडेट्स इन पे लेवल एंड यूनिकनेस इन इम्पैनल्ड ऑफ कैंडिडेट्स अक्रॉस लेवल द अबव प्रोसेस इज़ बीइंग फॉलोड। जो सबको यूनिकनेस बनाए रखने के लिए और एक जगह पे एक ही बच्चा वो हो, इसके लिए जो है यूनिकनेस बनाए रखने के लिए वो ऊपर का जो है सारी चीज़ें सारे प्रोसेस फॉलो किए जाएंगे। However, RRB taking all the necessary steps to complete the process in shortest possible time. RRB हर वो पॉसिबल कोशिश कर रही है जिससे जल्द से जल्द जो है इस वैकेंसी को कंप्लीट किया जाए। Candidates should not fall prey to rumors, informations, misinformation. Candidates are advised to regularly visit. किसी भी तरह के फेक न्यूज़ पे विश्वास ना करें और रेगुलर रेलवे की वेबसाइट को विज़िट करते रहें। अगले में कैंडिडेट आर एडवाइज्ड टू रेफ़र ओनली द ऑफिशियल वेबसाइट। ठीक है, सिर्फ और सिर्फ ऑफिशियल वेबसाइट को ही रेफ़र करें। और टाउट्स हु ट्राई टू मिस गाइड कैंडिडेट्स फेक प्रोमिसेस अपॉइंटमेंट्स फॉर जॉब्स, मतलब किसी भी फेक न्यूज़ या किसी भी दलाल बिचौलिए से जो है सावधान रहें। तो दोस्तों आप देख पा रहे हो डेट 14/9। तो दोस्तों ये सारे प्रोसेस हैं कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का क्या प्रोसेस रहेगा, सारा चीज़। अब आज 14 तारीख हो गया है, मुश्किल से 1-2 दिनों में 15-16 तारीख तक जो है 16 तारीख तक जो है डॉक्यूमेंट का डेट नोटिस आ जाएगा, डेट जारी कर दिया जाएगा। जितने भी मेरे फ्रेंड्स हैं वो सारे इस चैनल को रेलवे की पल की अपडेट के लिए ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, थोड़ी सी साइड से साउंड्स आ रही होंगी क्योंकि मैं अभी घर पे नहीं हूँ, बाहर हूँ और अभी न्यूज़ आया तो फिर मैं जो है यहीं से ये वीडियो बना रहा हूँ, इसलिए थोड़ी साउंड्स वगैरह आ रहे होंगे, हॉर्न वगैरह की आवाज़ आ रहे होंगे, इसलिए इसको इग्नोर करें। प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें दोस्तों। थैंक यू सो मच।